हो गया डन। कोई सच बताओ, हमारा खाना तुमने चुराया ना? जल्दी बोलो। हमको नहीं पता, हम तो मूली सुखा रहे थे। तुमने पहले भी खाना चुराया है? हाँ चुराया है। तुम चाहो तो चेक कर लो, हम तो मूली सुखा रहे हैं। हो ना हो, खाना तुम्हारे पास से ही मिलेगा। अगर हमारे पास से नहीं मिला तो 2 दिन तुम्हारे घर खाना खाएंगे। अगर मिला तो तुम्हारे वहाँ खाएंगे। तो अब निकलो यहाँ से। अभी तो हम जा रहे हैं, अगर पता चला कि तुमने चुराया तो फिर तुम देख लेना। चल रहे तू? कोई मोटी प्लान सक्सेस होगी, चल चल के खाना खाते हैं। ये लोग हमें पकड़ने आए थे, आज तक किसी से पकड़ा है कि जो इन लोगों से पकड़ा जाएंगे। लेकिन ये खाना खाने में तो मजा आ गया यार। और वो लोग कितने बड़े बेवकूफ है, उनका खाना उनके सामने ही था और उन्हें दिखा भी नहीं। ये बात हुई ना, इसी बात पे चीयर्स। और आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।